खांसी, जुकाम या गले में खराश बार बार परेशान कर रही है तो आज जानिए लेबोकोफ कफ टैबलेट के बारे में। लेबोकोफ एक असरदार खांसी गोली है जिसमें है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, ब्रोमेक्सिन, गोफेंसिन और क्लोरफेनिरामाइन जैसे तत्व जो खांसी को शांत करे, गले का बलगम ढीला करे और एलर्जी को भी कम करे। ये टैबलेट सूखी और बलगमी खांसी दोनों में राहत देती है और सर्दी जुकाम के लक्षणों को भी घटाती है, लेकिन ध्यान रहे इसे डॉक्टर की सलाह से ही लें क्योंकि इसमें एसिड घटक भी हो सकते हैं। लेबोकोफ खांसी का असरदार उपाय बस डॉक्टर की सलाह से इस्तेमाल करें। ऐसी और इन्फॉर्मेटिव जानकारी के लिए चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।